नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम जानेंगे वीज का हिंदी में क्या अर्थ होता है। सबसे पहले हम इसकी स्पेलिंग को जान लेते हैं। इसकी स्पेलिंग होती है WHEEZE वीज। आइए दोस्तों, अब हम इसका हिंदी में अर्थ भी जान लेते हैं। इसका हिंदी में अर्थ होता है जोर जोर से सांस लेना, कष्ट से सांस लेना, घरघराहट। आइए दोस्तों, अब हम इसे कुछ सेंटेंसेस की सहायता से भी समझ लेते हैं। वॉकिंग अप हिल मेड हिम विज। पहाड़ी पर चलने से उसे घरघराहट हुई। द ओल्ड डॉग वुड विज आफ्टर रनिंग। बूढ़ा कुत्ता दौड़ने के बाद घरघराहट करेगा। अपनी इंग्लिश को और बेहतर बनाने के लिए ऐसी अनेक वीडियो हमारे YouTube चैनल पर उपलब्ध हैं और आगे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए हमारे YouTube चैनल A to Z वर्ड मीनिंग को सब्सक्राइब करके घंटी के आइकन को ज़रूर दबाएं। और अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इसे लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करें। धन्यवाद दोस्तों।